بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم ڈسکس کریں گے اپنا لیکچر نمبر 11 وچ از فائلم ایکانوڈرمیٹا اینڈ دس از دا لاسٹ انورٹیبریٹ فائلم آف چیپٹر نمبر 10 اینیمیلیا اینڈ دیز اینیملز آر کامنلی ٹرمڈ ایز دا اسپائنی اسکنڈ اینیملز بیکاز ان جانوروں کے جسم کے اوپر کانٹے کی طرح کے اسٹرکچرز ہیں وہ لگے ہوتے ہیں. ایکچولی کیلشیم کے بنے ہوئے اسٹرکچرز ہوتے ہیں جن کا اوریجن میزوڈرمل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ان کے کیریکٹرسٹکس کی اگر ہم بات کریں تو پہلا جو کیریکٹر ہے وہ ٹوٹل نمبر آف اسپیشی ہے 5000 اسپیشیز. ایکچولی دے آر نون, اس کا مطلب ہے کہ باقی بھی اسپیشیز ہو سکتی ہیں جو کہ ابھی تک ہمیں نہیں معلوم. موسٹلی دے آر مرین اینیملز اور زیادہ تر جو ہے وہ باٹم ڈوالنگ ہے, یعنی سمندروں کی جو تہ ہوتی ہے, ڈیپتھ ہوتی ہے, باٹم ہوتا ہے, سیڈیمنٹ, وہاں پہ زیادہ تر یہ رہتے ہیں ممبرس. ٹھیک ہے جی. باڈی کی اگر ہم بات کریں تو باڈی جو ہے یہ کورڈ ہوتی ہے ان کی ایک باریک ایک نازک سا ایپیڈرمس ہوتا ہے اور میزوڈرمل سیلز کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یہاں پہ, اور یہ کیلشیم کے بنے ہوئے کچھ اسکیلٹل اسٹرکچرز بناتے ہیں جو کہ جسم سے باہر کی طرف آتے ہیں اور ان کو بیسیکلی اسپائنس کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر میں تھوڑا سا ایک یہاں پہ ایک اسٹار فش کا آرم ڈرا کروں, ٹھیک ہے, تو یہاں پہ بیسیکلی کیلشیم کے یہ اسٹرکچرز ہیں اس طریقے سے بنتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ اس طریقے سے یہ باہر کی طرف آتے ہیں اور یہ ایکچولی وہ اسٹرکچر ہوتا ہے جو اسپائنس کی طرح جو ہے وہ پھر جانور کی باڈی پہ پورے پہ نظر آتا ہے, اسی لیے ان کو ایکائنوڈرم کہتے ہیں, یعنی اسپائنی اسکنڈ, یعنی کانٹے کی طرح کی اسٹرکچر ان کی باڈی سے باہر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, جو کہ کیلشیم کا بنا ہوتا ہے اور یہ ان کا اسکیلٹل سسٹم چونکہ اندر سے باہر جا رہا ہے تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اینڈو اسکیلٹن ان کے پاس پریزنٹ ہوتا ہے, تو یہ ایک ایڈوانس فیچر ہے اس گروپ کے اندر. سو اس کا اوریجن بھی میزوڈرم سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جو جرمنل لیئر تیسری ہے ہمارے اندر بھی ایسے ہی ہے نا کہ میزوڈرم جو ہے وہ اسکیلٹل سسٹم بناتا ہے, تو یہ ایک فیچر دیکھیں ان کا کارڈیٹ سے ملتا جلتا ہے. حالانکہ آپ اس گروپ میں دیکھیں گے کہ اس گروپ میں کوئی ایسی بڑی آرگنائزیشن نہیں ہے, لیکن اسٹل اس کو اپنے فائلم لاسٹ جو انورٹیبریٹ کا فائلم ہے وہاں پلیس کیا ہے. تو اس کی ایک یہ وجہ بھی ہے کہ اس کے اندر بہت سارے اوریجن, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کوارڈیٹ سے ملتے جلتے ہیں. ٹھیک ہے, سو چونکہ اس کا اوریجن اینڈو میزوڈرم سے ہے اسی لیے اس اسکیلٹن کو ہم اینڈو اسکیلٹن کہتے ہیں, یعنی ایسا اسکیلٹن جو اندر سے باہر کی طرف یا اندر ابھرتا ہے. ٹھیک ہے, جرمنل لیئرز کی بات کریں تو اس میں تینوں جرمنل لیئرز ہیں, ظاہر ہم نے ذکر کیا اوپر میزوڈرم کا, اس میں میزوڈرم بھی ہے, ایکٹوڈرم بھی ہے اور اینڈوڈرم بھی ہے, ٹرپلو بلاسٹ ہے یہ. سیمیٹری کی اگر ہم بات کریں یہ یہاں پہ تھوڑا سا یہ ایک آپ کو جو ہے وہ چینج دے رہا ہے. ٹھیک ہے, جتنی بھی اس کی لارول فارمز ہوتی ہیں, یعنی جتنی بھی اس کی امبریونک ڈیولپمنٹ کی فارمز ہوتی ہیں وہ سب بائی لیٹرل ہوتی ہیں, لیکن جتنی بھی اڈلٹ فارمز ہیں جیسے سی ارچن ہے, سی کیو کا اسٹار فش ہے, باقی سب یہ سب ریڈیل سیمیٹری ہے. ٹھیک ہے, ریڈیل سیمیٹری کے اندر, اور زیادہ تر میں پینٹا ریڈیل سیمیٹری, یعنی پانچ جگہ ہیں جہاں سے آپ ان کو کٹ کر سکتے ہیں کیونکہ موسٹلی ان کے آرمس کی تعداد پانچ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا ایک ممبر ان کا ایسا ہے جو کہ ایڈلٹ میں بائی لیٹرل ہوتا ہے بس, باقی سارے ممبرز ایڈلٹ میں ریڈیل ہوتے ہیں, اور یہ جو ممبر ہے اس کو کہتے ہیں سی کیوکمبر. سی کیوکمبر کو آپ ایک ہی پلینر ڈویژن سے کٹ کر سکتے ہیں. تو سی کیوکمبر کے علاوہ, ٹھیک ہے, سی کیوکمبر کے علاوہ تمام ممبرز جو ہیں ان کے یہ ریڈیل سیمیٹری میں ہیں, سی کیوکمبر بائی لیٹرل میں, اور تمام یعنی یہاں الٹ ہو رہا ہے, تمام لاروال سٹیجز ان کی بائی لیٹرل ہیں. ٹھیک ہے جی, باڈی کیویٹی کی اگر ہم بات کریں تو دے آر ٹرو سیلومیٹس, دین ان کے پاس پراپر سیلوم کیویٹی ہوتی ہے. ماؤتھ کی اگر ہم بات کریں تو اوپر کی سرفیس جو آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے یہ اورل یہ ایب اورل سرفیس ہوتی ہے, یعنی یہاں پہ ان کا اینس ہوتا ہے, تو اینس ان کا اوپر والی سرفیس پہ, اس کو ایب اورل سرفیس بھی کہتے ہیں, اور ماؤتھ ان کا نیچے کی طرف یعنی وینٹرل سرفیس پہ ہوتا ہے, اس کو اورل سرفیس بھی کہتے ہیں. جیسے میں نے یہ سی ارچن ڈرا کیا ہے تو یہ اینس ان کا اوپر ہے, یہ ایب اورل, ایب اورل کا مطلب ہوتا ہے, ایب کا مطلب ہوتا ہے اوے, اورل مینس یعنی ماؤتھ, ماؤتھ سے پرلی طرف, اوے فرام دا ماؤتھ. سو ماؤتھ ان کا نیچے کی طرف ہے یعنی وینٹرل ہے, تو اینس زائرس سے پرے ہے, اوپر کی طرف ہے یعنی اس سے ایب اورل سرفیس پہ ہے. ٹھیک ہے, تو اینس اپر سرفیس پہ یعنی ڈورسل پہ ہوتا ہے, اور ماؤتھ ان کا وینٹرل سرفیس پہ موجود ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سو اگر ہم ان کے اسٹرکچر کی اپیرنس دیکھیں کہ یہ کس طریقے سے اپیئر ہوتے ہیں, تو پہلی بات تو ہے کہ اکرنس بھی دیکھ لیں کہ موسٹلی دے آر مرین انہیبیٹنٹس, واٹر ڈویلنگ ہوتے ہیں. اچھا کچھ ممبرز ہیں موسٹلی جو شور لائن یعنی ساحل پہ بھی آپ کو نظر آتے ہیں, زیادہ تر ممبرز اس میں فری لیونگ ہیں یعنی خود سے موو وغیرہ کر سکتے ہیں, اور کچھ ممبرز ایسے بھی ہیں جو
क्योंकि बॉटम में मैंने कहा ना रहते हैं, तो उनका सबस्ट्रेटम, सबस्ट्रेटम कहते हैं कोई जमीन की सरफेस, कोई भी बॉटम वगैरह, ठीक है, वहां से अटैच होते हैं यानी मूव नहीं कर सकते, इसका मतलब है कि वो सेसाइल हैं, ठीक है, यानी इसमें दोनों कैटेगरीज हैं, एनिमल्स मूव भी कर सकते हैं और एनिमल्स इसमें सेसाइल भी हैं, ठीक है। अब आ जाए इसके अपेरेंस पे, तो कुछ मेंबर्स इसमें ऐसे हैं जो कि उनकी बड़ी डिफरेंट किस्म की आपको अपेरेंसेस जो हैं वो नज़र आती हैं, जैसे कि बॉडी जो है वो फ्लैट हो सकती है, ठीक है, फ्लैटन बॉडी हो सकती है बिस्किट की तरह, जैसे कि केक अर्चिन में होता है, ठीक है, या फिर स्टार शेप हो सकती है, और स्टार शेप में दो चीज़ें, या तो शॉर्ट आर्म हो सकते हैं यानी छोटे छोटे आर्म्स हो मोटे मोटे से स्टार फिश की तरह, या फिर लॉन्ग आर्म्स हो ब्रिटल स्टार की तरह, या फिर ग्लोबुलर शेप हो सकती है सी अर्चिन की तरह, या फिर इलोंगेटेड शेप हो सकती है सी क्यूकम्बर की तरह, ठीक है। तो मैंने ये कुछ ड्रॉ किए हैं, जैसे ये लॉन्ग आर्म्स जो है वो ये आ जाते हैं स्टार शेप विद लॉन्ग आर्म्स, ये ब्रिटल स्टार है, फिर स्टार शेप विद शॉर्ट आर्म ये स्टार फिश है, फिर ग्लोब्यूज ये है सी अर्चिन, फिर ये इलोंगेटेड ये क्या है सी क्यूकम्बर, ठीक है। तो मुख्तलिफ शेप्स जो हैं वो आपको इनके अंदर नज़र आती हैं। अच्छा, बहुत अच्छे सिस्टम्स तो नहीं है, लेकिन एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सिस्टम इनके जिस्म में मौजूद होता है, इसको कहते हैं वाटर वेस्कुलर सिस्टम। वाटर वेस्कुलर सिस्टम क्या है जी, एक यूनिक कैरेक्टर है इन ग्रुप के अंदर, और इस वाटर वेस्कुलर सिस्टम में होता क्या है कि इनके जिस्म जो है उन उसके दरमियान में जो सेंट्रल डिस्क होती है वहाँ पर एक रिंग बनती है, इसको कहते हैं रिंग कैनाल, ठीक है, जो कि कनेक्टेड होती है इनकी आर्म्स के साथ, और ये पूरे रिंग कैनाल जो है वो आगे डिस्ट्रीब्यूट होती है इनटू रेडियल कैनाल, यानी रेडियल स्ट्रक्चर्स बनते हैं, फिर आगे चल के लेटरल कैनाल, और एंड में जाके एक स्ट्रक्चर आता है मस्कुलर सा, उसको कहते हैं ट्यूब फीट, जिससे ये मूवमेंट भी करते हैं, ठीक है। और पानी इनके इस वाटर वेस्कुलर सिस्टम के अंदर जाता है, इसको वाटर वेस्कुलर इसलिए कहते हैं कि जिस्म के अंदर पानी एंटर होता है, वेस्कुलर इसलिए कहते हैं कि ये जो पहले रिंग कैनाल में पानी जाता है, फिर रेडियल में जाता है, फिर ट्यूब फीट में, तो एक वेसल्स का सिस्टम है, ठीक है। और जिस जगह से एक छानी की तरह की स्ट्रक्चर होता है, जिस जगह से, और ये एब ओरल सर्फेस पे होता है, यानी जहाँ से एनस वाली साइड से, ठीक है, इसको कहते हैं मेड्रिपोराइट। तो मेड्रिपोराइट से पानी जो है वो इनके जिस्म में दाखिल होता है, तो पानी जो है ये मेड्रिपोराइट से दाखिल होता है इस रिंग कैनाल के अंदर, फिर रिंग कैनाल से ये पानी, ये एक दो तीन चार पाँच, पाँचों के पाँचों जो रेडियल कैनाल्स हैं इनमें जाता है, फिर आप देखिए यहाँ पे एक छोटी सी कैनाल ये भी ड्रॉ हुई है छोटी छोटी, इनको कहते हैं लेटरल कैनाल्स, और आगे मैंने डॉटर से स्ट्रक्चर्स बनाए, ये ट्यूब फीट है, पानी यहाँ तक जाता है, और ट्यूब फीट वो स्ट्रक्चर है जिसमें, जिसकी अगर आप डायग्राम को देखो तो इसमें एक ऊपर का मस्कुलर पोर्शन होता है, इसको एम्पिला कहते हैं, पानी यहाँ भरता है, पहले रिलैक्स करते हैं मसल्स इसके, पानी भरता जाता है, और जैसे ही तमाम बॉडी के ट्यूब फीट्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सारा पानी जो है वो ये नीचे से, जहाँ ये ट्यूब फीट बनी यहाँ से बाहर आ जाता है, और ये बिल्कुल एक सक्शन पंप की तरह का काम देता है, यानी ये स्टार फिश या बाकी तमाम जो इकोनोडर्म्स हैं इनको अटैच करता है सबस्ट्रेटम से भी, और यही जब पानी नीचे प्रेशर से आता है तो यही जो है वो स्टार फिश को ऊपर की तरफ जो है वो मूव करता है, और यही ऑर्गन ऑफ लोकोमोशन भी है उन इकोनोडर्म्स में जिनमें मूवमेंट है, ठीक है। सो लोकोमोशन की अगर हम बात करें तो मोटाइल स्पीशीज जितनी भी हैं वो ट्यूब फीट के थ्रू मूव करती हैं, जिसका जिक्र अभी हमने यहाँ पे किया, ठीक है जी, इसके ज़रिए ये मूव करती हैं, और बाकी के जो मेंबर्स हैं वो सेसाइल हैं। और ट्यूब फीट क्या है जी, सॉफ्ट सा सैक की तरह का स्ट्रक्चर है जो कि हर आर्म की एजेस में मौजूद है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन की, तो इकोनोडर्म्स में बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा है, रिप्रोडक्टिव ये दोनों अच्छे हैं, ठीक है, लेकिन एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, रिस्पायरेटरी सिस्टम हो गया, ये अच्छा डेवलप इनमें नहीं है। इसके अलावा इनका जो नर्वस सिस्टम होता है ये भी पुअरली डेवलप है, और क्या होता है कि कोई ब्रेन ब्रेन नहीं होता, सिर्फ एक नर्व रिंग होती है जो कि इसी सेंट्रल डिस्क में प्रेजेंट होती है, और ये फेरेंजल रीजन बनता जा रहा है क्योंकि इसके नीचे माउथ भी होता है, और फिर यही रिंग जो है वो चारों सब पांचों सब आर्म्स में रेडियल नर्व की तरह फैल जाती है, ये एक पुअरली डेवलप सा नर्वस सिस्टम है। बाकी सर्कुलेटरी सिस्टम भी इनका बहुत अच्छा डेवलप नहीं है। तो इस डायग्राम को अगर आप देखें, दरमियान में आपको नर्व रिंग नज़र आ रही है और ये सारी ये रेडियल नर्व्स नज़र आ रही हैं, ठीक है, थीके? तो ये इनका सिस्टम होता है नर्वस सिस्टम। जेंडर्स की बात करें, क्योंकि रिप्रोडक्टिव सिस्टम इनका बहुत अच्छा और बहुत कॉम्प्लेक्स है, तो सेक्सेस इनकी सेपरेट, यानी मेल पार्ट्स, मेल जो पार्टनर है वो अलग है, फीमेल पार्टनर अलग है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, पानी के अंदर होती है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि इनके अंदर दो किस्म के लार्वा बनते हैं, और ये बहुत कॉम्प्लेक्स किस्म के लार्वा हैं, ठीक है। आपकी बुक में इसकी डायग्राम मेंशन नहीं थी, तो मैंने आपको सिर्फ शो करने के लिए कि ये कैसे दिखते हैं तो डायग्राम ड्रॉ कर
दी है, बाकी इसकी डिटेल में जाने की फिलहाल ज़रूरत नहीं है, लेकिन नाम आपको इनके याद होने चाहिए। एक जो लार्वा है वो है बाइपिनेरिया और एक है ब्रैकियोलेरिया लार्वा, ठीक है। ये दो किस्म के लार्वे इनके बनते हैं इनकी लार्वल स्टेजेस या एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में, और ये दोनों बायलैटरल सिमेट्री, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि तमाम लार्वल स्टेजेस क्या हैं, बायलैटरल हैं, ठीक है। तो अगर आप इन दोनों की डायग्राम्स को देखें, दिस इज़ द ब्रैकियोलेरिया लार्वा, ठीक है, बायलैटरल सिमेट्री होती है, एंड दिस इज़ द बायपिनेरिया लार्वा, इसके पास भी बायलैटरल सिमेट्री मौजूद है और इनकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो कॉम्प्लेक्स है, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करें, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है कि रीजनरेशन क्या है। तो रीजनरेशन एक ऐसा प्रोसेस है, यानी अभी जो हमने पिछला डिस्कस किया वो तो सेक्शुअल मैथड है, ठीक है। सो ए सेक्शुअल मैथड भी इनमें प्रेजेंट है, विच इज़ रीजनरेशन। रीजनरेशन क्या होती है कि एक ऐसा प्रोसेस जिसमें जानवर के पास ये एबिलिटी हो कि वो अपने कटे हुए पार्ट्स को, अपने लॉस्ट पार्ट्स को रीगन करे। जैसे मैंने डायग्राम शो किया कि अगर स्टार फिश है तो उसका आर्म कट जाता है तो ये दोबारा रीजनरेट हो सकता है। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि अगर इसकी सेंट्रल डिस्क या नर्व रिंग स्टार्ट होती है, ये अगर इसका डैमेज हो जाए तो फिर ये दोबारा रीजनरेट नहीं कर सकता, ठीक है। तो रीजनरेशन भी सिर्फ तभी हो सकती है जब एक ऐसा लॉस्ट पार्ट हो जहाँ पर नर्व रिंग ना हो, ठीक है जी। अच्छा, अगर हम देखें तो बहुत सारे सिस्टम्स इस ग्रुप में एब्सेंट हैं, ठीक है। कंपैरेटिवली ये ज़रा सिंपल एक कह लें ग्रुप है जिसमें स्ट्रक्चर और सिंपल है, ऑर्गेनाइजेशन नहीं है इतनी ज़्यादा, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशंस नहीं है। तो अगर इनके अगर आप कैरेक्टरिस्टिक्स को देखें तो इनको तो प्लेस होना चाहिए था बिलो एनिलिड्स, लेकिन आप देखें कि ये तो टॉप ऑफ द इन्वर्टिब्रेट फाइलम में प्लेस हो गए। इनको आपने कॉर्डेट के या हेमी कॉर्डेट के बिल्कुल साथ रखा है, और आप देखें कि ये ड्यूट्रोस्टोम्स के अंदर आते हैं जिस ग्रुप में हम आते हैं, ठीक है। तो वैसे कौन से कैरेक्टरिस्टिक हैं कि इस वजह से आपने इनको इतना हाई लेवल पे प्लेस कर दिया, तो वो तमाम कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जी इनकी एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेजेस के, ठीक है। यानी जब ये एम्ब्रियोजेनेसिस में होते हैं तब इनके पास जो चीज़ें होती हैं वो सब कॉर्डेट्स से रिजेम्बलेंसेज वाले हैं। तो तीन रिजेम्बलेंसेज हैं जी इनकी कॉर्डेट से, एक है इनका क्लेवेज, दूसरा है ब्लास्टोपोर लिप का बनना, और तीसरा है फॉस्फोक्रिएटाइन का बनना। तो रेडियल क्लेवेज इनके अंदर होता है, हमारे अंदर भी है ड्यूरिंग द डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो, ठीक है। रेडियल क्लेवेज इनका बनता भी है और हमारा भी, और दूसरा है कि ब्लास्टोपोर इनका भी एनस बनाता है, और कॉर्डेट्स में भी ये एनस बनाता है, यानी हम और ये ड्यूट्रोस्टोम्स के अंदर आते हैं। इसके अलावा हमारे मसल्स में और इनकी बॉडी में एक ख़ास किस्म का बायोकेमिकल एजेंट बनता है जिसको फॉस्फोक्रिएटिन कहते हैं, और ये फॉस्फोक्रिएटिन एनर्जी सप्लाई करता है, ठीक है, मसल्स के अंदर। ये हमारे अंदर भी बनता है और ये इनके अंदर भी बनता है, तो इस वजह से इसको प्लेस किया गया इतनी अच्छी हाईएस्ट हायरार्की के अंदर, ठीक है। एग्जांपल्स अगर आप देखें तो एस्टीरियास यानी स्टार फिश का जीनस है, सी अर्चिन है, सी क्यूकम्बर है, केक अर्चिन है, ब्रिटल स्टार है, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ इकाइनोडर्म्स। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस आर लास्ट टॉपिक ऑफ दिस फाइलम इकाइनोडर्मेटा, विच इज़ द एफिनिटी। एफिनिटी कहते हैं आपस में क्लोज एसोसिएशन को, यानी आपस में कोई मुताबकत हो, कोई आपस में कोई एक लगाव हो, उसको एफिनिटी कहते हैं। तो यहाँ पे अब लगाव से मुराद कोई इमोशनल लगाव नहीं है, यहाँ पे मुराद ये है कि क्या रिजेम्बलेंसेज है, क्लोज रिजेम्बलेंसेज क्या क्या है, ठीक है। तो इकाइनोडर्मेटा डू नॉट शो क्लोज रिलेशनशिप टू मोस्ट इन्वर्टिब्रेट्स। अगर आप देखें है तो ये इन्वर्टिब्रेट ग्रुप में, लेकिन ये ज़्यादातर इन्वर्टिब्रेट से सिमिलैरिटी शो नहीं करता, बट दे शो एफिनिटीज़ विद द हैमी कॉर्डेट्स। हैमी कॉर्डेट्स वो मेम्बर्स हैं जो आधे कॉर्डेट्स हैं और आधे जो है वो इन्वर्टिब्रेट्स, यानी उनमें ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आधे कॉर्डेट्स से मिलते जुलते हैं और आधे जो हैं वो इन्वर्टिब्रेट्स से मिलते जुलते हैं। तो बोथ दीज हैव अ नंबर ऑफ कॉमन फीचर्स अमंग विच आर द फॉर्मेशन ऑफ द सिलोम। तो प्रॉपर सिलोम का बनना हमारे अंदर भी, इनके अंदर भी, एंड द रिटेंशन ऑफ ब्लास्टोपोर एज द साइट फॉर फ्यूचर एनस। हमारे अंदर भी ब्लास्टोपोर लिप जो है वो फ्यूचर एनस बनता है और इनके अंदर भी एनस बनता है, ठीक है जी। इसके अलावा हमारे अंदर यानी कॉर्डेट्स के अंदर और इनके अंदर मेसोडर्म जो है, इट इज डिराइव फ्रॉम द सेल्स क्लोज टू द ब्लास्टोपोर। बोथ प्रोसेसेस
सॉरी बोथ पोजेस मेसोडर्मल एंडोस्केलेटन, हमारे अंदर भी इनके अंदर भी, वेयर एज द एक्सोस्केलेटन इज एक्टोडर्मल इन ओरिजिन वाइल इन इनवर्टिब्रेट द ब्लास्टोपोर डेवलप्स इनटू माउथ। तो इनके ज़्यादातर रिजेम्बलेंसेज वर्टिब्रेट से, हेमीकॉर्डेट से है, जबकि इनवर्टिब्रेट से रिजेम्बलेंसेज नहीं है। और आखिरी पैराग्राफ में डिस्कशन हो रही है द अबव रिजेम्बलेंसेज बिटवीन द टू फाइला, यानी हेमीकॉर्डेट कॉर्डेट या एकाइनोडर्म्स की जो रिजेम्बलेंसेज है वो क्यों है। दे आर नाइदर एक्सीडेंटल नॉट ड्यू टू कन्वर्जेंट एवोल्यूशन। कन्वर्जन एवोल्यूशन ये होती है कि स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस हो लेकिन फंक्शन सबके एक हो जाए, तो हम कहें कि जी ये इवॉल्व होके जो है वो ऐसे डेवलप हो गए। तो कहता है ऐसा कुछ नहीं है, बट आर बिकॉज द टू आर क्लोजली रिलेटेड एंड बोथ इमर्ज फ्रॉम द सेम एंसेस्टर। लेकिन वो कहता है कि क्यों रिजेम्बलेंसेज है, बिकॉज इनके बारे में कहा जाता है कि इनका ओरिजिन यानी फलाटिक लीनियज जो है वो कॉमन एंसेस्टर से जाके मिलता है। इकाइनोडर्म्स ऑल्सो शो वेरी क्लोज रिजेम्बलेंस विद द कॉर्डेट्स बिकॉज बोथ हैव मेसोडर्मल स्केलेटन एंड बोथ आर ड्यूट्रोस्टोमस। इन बोथ द लो कॉर्डेट्स एंड इकाइनोडर्म्स द अर्ली डेवलपमेंट इज ऑलमोस्ट सिमिलर एंड दैट इज वाई दे हैव बीन प्लेस्ड क्लोजेस्ट टू द फाइलम कॉर्डेट्स। तो इकाइनोडर्म्स को कॉर्डेट्स के करीब क्यों रखा गया, बिकॉज इनकी कॉर्डेट्स से बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, एम्ब्रियोलॉजिकल सिमिलैरिटीज़ हैं, ठीक है, और इस वजह से इसको इतनी हाईएस्ट हायरार्की के अंदर रखा है। ठीक है जी, तो आज का लेक्चर हमारा ख़त्म हुआ। आज हमने डिस्कस किया फाइलम इकाइनोडर्मेटा, उसके वेरियस स्ट्रक्चर्स हमने डिस्कस किए, उसकी अडेप्टेशन हमने डिस्कस की, उसके लार्वा और बाकी तमाम स्ट्रक्चर्स भी डिस्कस किए। इंशाल्लाह कल हम डिस्कस करेंगे अपना फाइलम, जो नेक्स्ट हमारा ग्रुप बन रहा है हेमीकॉर्डेटा, और उसके बाद हमारा इस चैप्टर का थोड़ा सा पोर्शन एक रह गया रिमेनिंग विच इज़ द कॉर्डेटा, और इंशाल्लाह उसके बाद चैप्टर कम्प्लीट होगा तो फिर हम इसके रिविजन जो है उसकी तरफ आएंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।